हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। आशा रखता हूँ सब खैरियत होगा। दोस्तों, मैं आज आपको दिखाने जा रहा हूँ वो 3 वे एक्टिव क्रॉसओवर असेंबल बोर्ड है, जो ये वीडियो में आप देख सकते हैं। यहाँ पर ये वाला बोर्ड तो 350 रुपये में मिलता है, वही बोर्ड है। तो ये बोर्ड यहाँ लाइव है, जो आप देख सकते हैं। वो पिक्चर था, ये देख सकते हैं। तो इस तरह का ये पूरा ये बोर्ड है, जिसमें 2 IC लगाया हुआ है। आप देख सकते हैं उसका नंबर TL084 का एक IC लगाया हुआ है, और दूसरा है वो 55 5532 वाला IC लगाया हुआ है। और दोस्तों, ये बोर्ड एक्टिव बोर्ड है, और ये एक एम्पलीफायर से नहीं चलता। उन्होंने बताया था मुझे कि ये यहाँ पर उसमें ये दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। ये लो ग्राउंड, तो उसमें ऊपर लगता है, और एक ग्राउंड है उसका, उसमें मिड लगता है और उसका ग्राउंड है, और एक हाई लगता है और उसका ग्राउंड है। मतलब ये बेस है, ये मिड है, और ये ट्रबल है। सो इसमें से 2 वायर निकालना है, उसमें से 2 वायर निकालना है, उसमें से 2 वायर निकालना है, और तीनों ही उस सारे एम्पलीफायर को देने पड़ते हैं। जो एक ये वाला एक एम्पलीफायर में जाएगा, दूसरा दूसरे एम्पलीफायर में जाएगा, और तीसरा तीसरे एम्पलीफायर में जाएगा। तो 3 के लिए आपको सेपरेट एम्पलीफायर यूज़ करना पड़ेगा, तब आपको पता चलेगा कि ये कैसे काम करता है। और तीनों के लिए सेपरेट पोटेंशियोमीटर लगाया है। ये लो वाला है, ये मिड वाला है, और ये देख रहे हैं आप, ये हाई वाला है। और 10K के मोनो पोटेंशियोमीटर ये लगाए हुए हैं यहाँ पर। और यहाँ उसके लिए आपको 15015 का DC प्लस माइनस वाला वोल्टेज रेगुलर आपको बनाना पड़ेगा, तभी उसमें पावर जाएगा। ये डायरेक्ट AC लगाने की, DC ट्रांसफार्मर लगाने की उसमें सुविधा नहीं दी गई है दोस्तों। तो आपको उसके लिए एक्स्ट्रा ट्रांसफार्मर लगाना पड़ेगा, एक्स्ट्रा पावर सप्लाई बना के उसमें ट्रांसफार्मर से पावर दे के DC सप्लाई से आप उसमें प्लस माइनस का पावर देख सकते हैं। और ये बोर्ड में कैसे टेस्ट करूँ वही मुझे पता नहीं है, कैसे उसको चलाना वो भी मुझे पता नहीं। फिर भी मैं कोशिश करता हूँ कि उसमें से 2 वायर लगा के एम्पलीफायर चालू करता हूँ, फिर इसमें से 2 वायर लगा के एम्पलीफायर चालू करता हूँ, और इसमें से 2 वायर लगा के एम्पलीफायर चालू करने की कोशिश करूँगा। पता चलेगा कि 3 में से अलग अलग कैसा आवाज़ आता है, जो शायद यूट्यूब पर भी पहली बार होगा। ये 350 रुपये का दोस्तों बोर्ड आता है। अगर मैंने 2 बोर्ड परचेस किए हैं, उसके लिए ऐसा करना पड़ता होगा, मुझे लगता है कि सोचो एक स्टेरियो 4440 का एम्पलीफायर लगा दिया, तो उसमें से ये ट्रबल वाला चलेगा। इसमें ट्रबल में ज़्यादा पावर नहीं चाहिए, तो 20-30 वाट का एम्पलीफायर उसमें चला जाए, चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मिड के लिए भी ज़्यादा नहीं चाहिए, तो ये दोनों के लिए मुझे लगता है कि एक 4440 का एम्पलीफायर काफ़ी है। और उसके लिए 100 वाट का कोई वूफर के लिए लगा देते हैं तो चलेगा। इस तरह से उसमें 3 एम्पलीफायर आपको लगा के पूरा साउंड मिक्स करना पड़ेगा। ये खोलेंगे तो वूफर चलेगा, ये खोलेंगे तो मिड का आवाज़ चलेगा, और ये ट्रबल का आवाज़ चलेगा। तो तीनों के लिए सेपरेट आपको स्पीकर लगाने पड़ेंगे, एक मिड लगाना पड़ेगा, एक ट्रबल लगाना पड़ेगा, और एक वूफर लगाना पड़ेगा, और उसमें से ये साउंड उसमें जाएगा। फिर आप 3 को सेटिंग करके एक
आवाज़ बना सकते हैं। और ये उसमें से ये साइड उन्होंने बताया है वो एक ही इनपुट जाएगा, इनपुट सिर्फ एक ही अंदर जाएगा जो मोनो है। अगर स्टेरियो बनाना है तो आपको ऐसे 2 बोर्ड लेने पड़ेंगे। तो एक इनपुट जाएगा और एक इनपुट में से ये 3 पोटेंशियोमीटर उसको सेपरेट करेंगे और आपको अलग अलग साउंड सुनने मिलेगा। ट्रबल, मिड और बास का साउंड आपको सुनने मिलेगा। दोस्तों मैं कोशिश करूँगा कि कहाँ तक मैं उसको कर पाता हूँ, तो थोड़ा टेस्ट कर लेता हूँ क्योंकि मेरे लिए भी ये नया है। तो मुझे सबसे पहले तो 15 का प्लस माइनस वाला कुछ जुगाड़ करना पड़ेगा, उसके बाद मैं आगे का वीडियो बनाऊँगा। तो दोस्तों मैंने इस तरह से सारा सेटअप कर दिया है। ये 15015 प्लस माइनस वाला पावर सप्लाई है, डीसी पावर सप्लाई जो मैंने ये बोर्ड में दे दिया है, यहाँ पर दे दिया है पावर सप्लाई की जगह पर। और यहाँ ये सेलफोन से जो आउटपुट निकलता है ये उसके इनपुट में मैंने 2 वायर मोनो की तरह उसमें दे दिया, एक ग्राउंड और ये प्लस माइनस साइड में जमा करके मैंने लगा दिया है। और ये उसका ट्रबल का पॉइंट है, ये मिड का है और ये वूफर का है। और ये इसका पोटेंशियोमीटर है जो चालू करने से ये पॉइंट चालू होगा। अगर दूसरा एम्पलीफायर लगाते तो ये पॉइंट चालू होता है और तीसरा पॉइंट एम्पलीफायर लगाते हैं तो ये पॉइंट चालू होता है। तो अभी मैं एक पर लगाऊंगा जिससे सिर्फ ट्रबल ही बजना चाहिए और कुछ बजना नहीं चाहिए एम्पलीफायर में। तो मैं दोस्तों उसको ऑन करके आपको सुनाता हूँ कि कैसा वर्क करता है। दोस्तों मैं उसको ऑन कर रहा हूँ, अभी ऑन हो गया है। सिर्फ ट्रबल ही बज रहा है, देखो। इस पोटेंशियोमीटर का आवाज़ बढ़ाते हैं तो सिर्फ ट्रबल बजता है, देखो। ये वॉल्यूम, ये पोटेंशियोमीटर ऑन ऑफ करने से कुछ भी नहीं होगा, सिर्फ ये उस पर ही काम करता है। तो सिर्फ अभी उसमें हाई फ्रीक्वेंसी बजेगा और कुछ भी नहीं बजेगा, देखो। अभी मैं उसके बाद उसको मिड में डाल के आपको आवाज़ सुनाऊंगा कि ये मिड में यहाँ डालने से साउंड कैसा आता है। तो दोस्तों अभी मैंने उसका जो ये मिड वाला है, मिड लिखा है, उसमें ये लगाया हुआ है। तो अभी मैं ऑन करूँगा तो सिर्फ मिड बजना चाहिए। ये हाई फ्रीक्वेंसी वाला था, ये मिड वाला है और लो है। तो देखते हैं मिड कैसा बजता है दोस्तों। तो मैं ऑन करने जा रहा हूँ। अभी मैंने ऑन किया है, देखते हैं। अभी ये यहाँ से मैं वॉल्यूम ऑन करूँगा, देखो। ये मिड बज रहा है दोस्तों। दोस्तों इस तरह से ये मिड का है। अभी मैं उसको चेंज करके वूफर की फ्रीक्वेंसी में डालूंगा तो सिर्फ वूफर बजेगा। और दोस्तों मैंने अभी उसको ये वूफर की फ्रीक्वेंसी में डाल दिया है। पहले मैंने
सुनाया वो हाई फ्रीक्वेंसी था, उसके बाद मैंने सुना मिड फ्रीक्वेंसी है, अभी लो फ्रीक्वेंसी जो ऊपर वाला फ्रीक्वेंसी है उसका है। तो अभी ये बटन उसके लिए ये काम करेगा। तो दोस्तों मैं उसका साउंड ऑन कर रहा हूँ। बेस बज रहा है, आप सुन रहे हैं। तो दोस्तों इस तरह से ये पूरा साउंड सिस्टम काम करता है जो मैंने आपको दिखा दिया। अगर 3 एम्पलीफायर साथ में लगाते हैं उसके लिए और तीनों ही मोनो लगा देते हैं और फिर उसको फ्रीक्वेंसी सेट करना पड़ता है, आपको कितना ट्रबल चाहिए, कितना मिड चाहिए और कितना वूफर चाहिए, उस 3 का एडजस्टमेंट इससे आप कर सकते हैं। इसके लिए ये स्पेशली बोर्ड उन्होंने बनाया है। तो आपको मुझे दिखाने का पर्पस था कि ये कैसे वर्क करता है, मुझे भी पता नहीं था, मैंने भी पहली बार किया। तो इस तरह से ये वर्क करता है। मिक्सर होता है जैसे डीजे वाले मिक्सर यूज़ करते हैं, इस तरह से एक स्टेरियो बोर्ड लगा देते हैं, स्टेरियो, और उस एक मोनो लगाते हैं, उसमें ऊपर का फ्रीक्वेंसी देते हैं, एक स्टेरियो लगाते हैं, उसमें मिड और ट्विटर का फ्रीक्वेंसी देते हैं। तो एक बोर्ड एक बॉक्स के लिए काम करेगा, दूसरा बोर्ड लगाएंगे दूसरे बॉक्स के लिए काम करेगा। तो आपको एक स्टेरियो एक मोनो, दूसरा भी एक स्टेरियो एक मोनो, ऐसा एम्पलीफायर ये बोर्ड को चलाने के लिए चाहिए। दोस्तों यही वीडियो था, कैसा लगा कमेंट में ज़रूर लिखना, क्योंकि ये थोड़ा कॉम्प्लिकेट था मेरे लिए, फिर भी मुझे दिखाना ही था और मुझे भी टेस्ट करना था कैसा वर्क करता है, तो मैंने टेस्ट कर लिया। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।